Hello dear students, welcome back to my YouTube channel, myself Niharanchananda. In this video, we are going to discuss the story, The Open Window. This is written by Saki. Eita hoji plus 2 first year students kara, Invitation to English 2 book ra, third story. Eita jame discuss kariba. First of all, ame janiba, who is the writer? Eita writer ki, author va visare prathame janiba. Hector Hugh Munro, born in 18 December 1870 and died in 13 December 1916, better known by the pen name Saki. Actually, ei story ra writer ko na hauchi Hector Hugh Munro, ji ki 18 December 1870 re janma heithile, 13 November 1916 taur death heithila, better known by the pen name Saki. Se tankar pen name Saki bhabare jana suna. Pen name mane hauchi chhadma naam. Okay, writer manakar jo kichhi chhadma na thae. Okay, but Joe name ko writer man use karanti tau kaha je pen name. So what is pen name? Pen name is a name that a writer uses instead of their real name. Jone writer man ne tanko real name badalare jo chhadmana ko byabahar karanti tau kaha je pen name. Lethi Saking karo actual real name hochi Hector Hugh Munro, but loko mane samastan ko tankar chhadmana ba pen name Saki bhabre janichanti. Okay? Is an English eminent English novelist and short story writer. Hector Hugh Munro jane eminent means famous, jane famous and important English novelist, jane prasiddha English upanyasika and short story writer, ebang jane sankhipta galpa lekhaka. His stories depict human behavior in interesting and playful situations. Ethi je dekhiba tanko story kon depict karthai. His stories depict human behavior. Tankor kahani sub chitrito karithai. Depict means draw, chitrito kariba. Tanko kahani re ame manishara acharana ku dekhiba in interesting and playful way. Bibhinna prakar agrahajanaka ebong amodopriyo dhangare se tanko kahani gudikare manishara charitra ku chitrito karichanti. And are remarkable for gentle humor and sparkling wit. Ebong tanko kahani gudika madhya tikie ullekhaniya hasya उल्लेखनीय हास्य एवं उज्ज्वलमय चातुर्यतारे मध्ये भरी रहिछि बा ताको लेखारे आमे देखिबा ताको राइटिंग स्टाइल उच्चकटीर त लेखा होछि उच्चकटीर स्पार्कलिंग विट माने कोन माने चातुर्यता बा उज्ज्वलमय चातुर्यता आमे कहिबा बाक चातुरी ताको स्टोरर बाक चातुरी उच्चकटीर माने बहुत भलो वे रे लिखि छथि त माने वे ऑफ राइटिंग ताको लिखिबार तरीका लिखिबार शैली बहुत भलो रहिछि कार हेक्टर ह्यूग मुनरो अंगर ओके आमे डिटेल स्टोरी ता पढिले जानिबा. First time, dekha warm up. Mark the title of the story and the dramatic opening. Lena story ro title to samaste janilo, The Open Window. Aw eta dramatically story ta opening heichi, natakiya dhangare kahani ta kholichi. It is set in the drawing room of an upper class village house. Ei kahani ta gote upper class village house, gote sambharanto shreniya गाँव गोटे घर गोटे धनी घर ड्रॉइंग रूम रो ये कहानीटा सेट होती माने कहानीटा आरंभ होती कौटू ना गोटे अपर क्लास विलेज हाउस रो ड्रॉइंग रूम रो ओके माने गोटे ड्रॉइंग रूम रो ये कहानीटा आरंभ होती से ड्रॉइंग रूम रे की अछंती ना देखिबा कोन होती ना मिस्टर नटल इज रिसीव्ड बाय ए यंग गर्ल ऑफ 15 व्हेन ही कॉल्स ऑन हर आंट एठी जने चरित्र अछंती कहानी रो मिस्टर नटल मिस्टर नटल को जो गोटे झीओ रिसीव करी गोटे यंग गर्ल रिसीव करी जार बयस पाखाखि 15 वर्ष हम जिते बड़े मिस्टर नटल तार आंटी को डाकी सेतबेले किंतु से झीओटा आसी ताकू रिसीव करी माने मिस्टर नटल बलि जणे अछंती से जहाँ को देखा करे पई आसथिले ताकू देखा करे पई आसिला पर जेतले से ताकू डाकी से किंतु आसीनी किंतु गोटे यंग गर्ल पाखाखि 15 वर्ष रो गोटे झीओटी ताकू रिसीव करी व्हेन सी कम्स टू नो दैट The guest knows nothing about her aunt, but her name and address. The self-possessed young lady narrates an eerie tale of family tragedy to shock the highly strong visitor. Eti plan dekha kon hichi na? Eti ame dekhile when she comes to know that the guest knows nothing. Jetebele se jhoti janiyogu paichi ki actually tanko pakho asithwa se guest kichhi bi janonti nahi tanko aunti bisoyare. केवल तांकर ना आ तांको एड्रेस जानिछि से गेस्ट माने मिस्टर नटल जो आछंती बुलिया पई ता घर को से एक्चुअली तांको आंटी को बिषय किछि भी जानि नाहंती केवल तांको ना जानिछंती ओ एड्रेस जानिछंती तापर कोन हिछि जेतले से झियोटा कथा जानि ओ पाइला द सेल्फ पोजेस्ड यंग लेडी नरेट्स एन ईरी टेल सेतले से सेल्फ पोजेस्ड यंग लेडी सेल्फ पोजेस्ड माने कोन सेल्फ पोजेस्ड मींस कॉन्फिडेंट बोल्ड
काम एंड कन्फिडेंट शांत निर्भीक चालाक ओके से चालाक झीटी गोटे इरीटेल कही जितने से झील जाणीगला कि एक्चुअली मिस्टर नटल किसी भी जानना आंटी विषय में से केवल ना और आड्रेस जानते से गोटे कहानी शुणी कौली कहानी ना इरीटेल गोटे प्रकार मानने डरावना कहानी इरीटेल मैंने कौन फ्राइटेनिंग स्टोरी गोटे प्रकार फ्राइटेनिंग स्टोरी फियरफुल स्टोरी गोटे मानने भयंकर कहानी शुणी फैमिली ट्राजेडी को लेकिन ओके मैं पर गोटे दुखद कहानी को लेकिन एमती गोटे भयर कहानी से शुणी टू सक् दि हाइली स्ट्रंग भिजिटर ओके तार से झीटी तार कहानी द्वारा से भिजिटर को सक् करके ओके हाइली हाइली स्ट्रंग मीन्स व्हाट पे देख ये हाइली स्ट्रंग एस टी आर यू एन जी स्ट्रंग यूज होती हाइली स्ट्रंग मीनिंग कौन एटी हाइली स्ट्रंग मीनिंग हूँ भेरी नर्भस ओके ये स्पेलींग देख स्ट्रंग नुह एस टी आर एन जी स्ट्रंग मैंने तो शक्त होता है बट ये हाइली स्ट्रंग ये एस टी आर यू एन जी स्ट्रंग यूज है तार मीनिंग हूँ कौन ना ये स्ट्रंग मीनिंग प्लान हूँ भेरी नर्भस ओके बुझी तो ये अत्यधिक नर्भस भिजिटर जनक केमिति से झीटा गोटे भूतर कहानी बा गोटे मानने भयर कहानी शुणी तार पर दुखद कहानी को लेकिन एमती गोटे कहानी सृष्टि कर मनरे शुणी से आम देखा रीड द स्टोरी एंड एंजय हाउ दि गर्ल बिफुल्स द एडल्ट्स विथ हर प्रांक्स एवं आम ये स्टोरी को पढ़वा देखा कि झीटा केमी से एडल्ट जन को बोका बन जाइए बिफुल्स मैंने बोका बनईदे तार प्रांक द्वारा ता मजाक द्वारा केमी बोका बन ओके रीड द फॉलोइंग यूनिट ऑफ द टेक्स्ट एंड नॉट हाउ मिस्टर नटल एराइव्स आट मिसेस सैपलटन्स हाउस ताल एमें यूनिट को पढ़वा आउ नोट करवा किमी मिस्टर नटल जैक पहुँची मिसेस सैपलटन घरे पहुँची एंड मिट्स हर निज ड्यूरींग हर आबसेन्स अनुपस्थित से झीआरी को मिट करते ओके यूनिट वन में पढ़वा कि जड़े भिजिटर आ मिस्टर नटल पे ना ये मन रख नटल आ पाख आ मिसेस सैपलटन को मिट कराई आके क्या मिट करें ना मिसेस सैपलटन को मिट करें आसीव कर मिसेस सैपलटन अनुपस्थित झीआरी मिस्टर नटल को रिसीव करके स्टोरीटा स्टार्ट करवा कौन कहुई देखा माई आंट विल बी डाउन प्रेजेंटली मिस्टर नटल सेड भेरी सेल्फ पजेस्ड यंग लेडी ऑफ 15 इन द मीन टाइम यू मस्ट ट्राए एंड पुट अफ विथ मी माई आंट विल बी डाउन प्रेजेंटली मिस्टर नटल मिस्टर नटल मोर आंटी बहुत जल्दी तल को आसबे माने आंटी ऊपर अच्छा ओके से बहुत शीघ्र तल को आसबे सेड भेरी सेल्फ पजेस्ड यंग लेडी एक कहला किए ना पाखापाखि 15 वर्षर गोटे सेल्फ पजेस्ड यंग लेडी एक कहला ओके 15 वर्षर गोटे झीटी एक कहला सेल्फ पजेस्ड मीन्स काम एंड कन्फिडेंट निर्भीक निर्भीक एवं चालाक झीटी एक कहला कि आंटी बहुत शीघ्र आसीजे इन द मीन टाइम यू मोस्ट ट्राए एंड पुट अफ विथ मी आउ से समय भितर तुम्हें मो सहित कथबार्ता कर यू मस्ट ट्राए एंड पुट अफ विथ मी पुट अफ मान कौन ना आसेप्ट समबडी अनप्लीजांट आसेप्ट समबडी अनप्लीजांट आम कहते मानने आंटी मान से झीटा कह आंटी बहुत शीघ्र आसबे और से समय भितर से सहित कथापर क्या सहित कथापर से झील सहित से कथापर मैंने से झील कहपर् आंटी आसी ना तुम्हें मो सहित कथापर ओके नेक्स्ट देखिए कौन है फ्रामटन नटल एंडेवर टू से द करेक्ट समथिंग हुई सुड ड्यूली फ्लाटर द नीज ऑफ द मोमेंट विदाउट अनड्यूली डिस्काउंटिंग द आंट दैट वाज टू कम तो फ्रामटन नटल एंडेवर एंडेवर मीन्स एफर्ट और ट्राए एंडेवर मीन्स ट्राए जार मीनिंग दरकार प्लान तुम लिखि नौ फ्रामटन नटल एंडेवर टू से द करेक्ट समथिंग फ्रामटन नटल ट्राए कर ठीक जिनस कहवापी ह्विच सुड ड्यूली फ्लाटर दि निज जोटा कि जो थे कि से निज को से झीटी को अत्यधिक प्रशंसा करने चेष्टा कर झी को अत्यधिक प्रशंसा करने चाहते से मुहूर्त में विदाउट अनड्यूली डिस्काउंटिंग द आंटी डाट वाज टू कम ओके किंतु से ही समय से आंटी आंटी को इग्नोर करना पे एगेन आउ थे सेन्टेन्सटा कह चीज कहला फ्रामटन नटल एंडेवर्ड एंडेवर्ड मीन्स व्हाट एफर्ट और ट्राए चेष्टा करिबा प्रचेषा करिबा एटी फ्रामटन नटल प्रचेषा करिसेंती कौन पाए कौन प्रचेषा करिसेंती ना टू से द करेक्ट समथिंग हुई सुड ड्यूली फ्लाटर द निज एमती किसी ठीक कथा कहवापी चेष्टा करिसेंती जहाँकि से निज को मानने से झीटी को प्रशंसा कर फ्लाटर मीनिंग कौन
ना प्रशंसा करिबा अत्यधिक प्रशंसा करिबा ओके से तक प्रशंसा करिछंती अत्यधिक प्रशंसा करिछंती एवं से समय रे से आंटी किंतु इग्नोर करिनाहंती डिस्काउंटिंग एठी डिस्काउंट रो डिस्काउंटिंग रो मीनिंग कोन ना कंसीडरिंग अनट्रू और अनप्लीजेंट और बी लिटिल हमें कहि परिबा माने इग्नोर करिबा हे अज्ञान करिबा डिस्काउंटिंग रो अर्थ माने एठी फ्रैम्पटन नटल से झियर अत्यधिक प्रशंसा करिछंती किंतु सही समय रे से आंटी को इग्नोर करिनाहंते प्राइवेटली ही डाउटेड मोर देन एवर वेदर दीज फॉर्मल विजिट्स ऑन ए सक्सेशन ऑफ टोटल स्ट्रेंजर्स वुड डू मच टुवर्ड्स हेल्पिंग द नर्व क्योर व्हिच ही वाज सपोज टू बी अंडरगोइंग प्राइवेटली ही डाउटेड से व्यक्तिगत भाव में किंतु संदेह करिछंती मोर देन एवर अत्यधिक संदेह करिछंती वेदर दीज फॉर्मल विजिट्स ओके से जो फॉर्मल विजिट रे आछंती फॉर्मल मींस व्हाट अनफ्रेंडली माने केही सांग नथिबे एमिति अजणा लोकन को मीट करबा प्रथम थोर पे भेट करबा ता कहो छि फॉर्मल विजिट से प्रथम थोर पे किछि लोकन को विजिट करे पे आछंती ऑन ए सक्सेशन ऑफ टोटल स्ट्रेंजर सक्सेशन मींस ए सीरीज ऑफ माने अनेक जणा संपूर्ण भाव रे अजणा लोक को से जो मीट करे पे आसीछंती ओके वुड डू मच टुवर्ड्स हेल्पिंग द नर्व क्योर व्हिच ही वाज सपोज टू बी अंडरगोइंग ताहा तांकर नर्व क्योर रे कौनसी प्रकार साहाज्य करि परिबो एथिरे तांकर संदेह सृष्टि होउची ओके व्हिच ही वाज सपोज टू बी अंडरगोइंग जो नर्व क्योर रो से ट्रीटमेंट होउचंती से नर्व क्योर रे कौनसी प्रकार एहा तांको साहाज्य करि परिबो सेथिरे तांको संदेह सृष्टि हेइची ता माने एठी जदि आमे कहिबा मिस्टर नटलक आसीबार कारण होउची कोन ना मिस्टर नटल ए जगा को आछंती तांकर नर्व क्योर पई नर्व क्योर माने कौन तांकर किछि नर्व प्रॉब्लम अछि माने मानसिक चापग्रस्त से होइछंती तो से मानसिक चापरु मुक्ति पाइया पई ए विभिन्न लोकन को से मीट करे पई आछंती हेले एठी से बसिकि से पाखरे बसिकि से कौन चिंता करूछंती ना मिस्टर नटल एठी चिंता करूछंती जे एठी कहूछंती ही डाउटेड प्राइवेटली ही डाउटेड व्यक्तिगत भाव रे से संदेह रे अछंती बा मन मन रे से संदेह करूछंती मोर देन एवर अत्यधिक संदेह करूछंती कि वेदर दिज फॉर्मल विजिट ऑन ए सक्सेशन ऑफ टोटल स्ट्रेंजर ए जो अनेक जन संपूर्ण भाव अजणा व्यक्ति मानक से मीट करे पे आछंती जो मानक से जानी नहांती वुड डू मच टुवर्ड्स हेल्पिंग द नर्व क्योर ताहा तांकर मानसिक चाप को कम करिबारे कौनसी प्रकार साहाज्य करिबो एथिरे तांकर संदेह सृष्टि होउची व्हिच ही वाज सपोज टू बी अंडरगोइंग ओके जो नर्व क्योर रे कि जो नर्व प्रॉब्लम रे से ग्रस्त अछंती जो मानसिक चाप रे से ग्रस्त अछंती ओके तार किछि भलो हबो तार किछि क्योर हबो तार किछि ट्रीटमेंट हे परिबो ए भले अजना लोक मानको मीट कले एथिरे तांकर संदेह सृष्टि होउची त माने एथिर हमें जानियो पाइले कि मिस्टर नटलंगर किछि मानसिक चाप रहिछि आसी कि टिके नर्व क्यो नर्व प्रॉब्लम रहिछि तांकर किछि ओके माने एंग्जायटी डिप्रेशन ए भले किछि मानसिक चाप से फेस करूछंती ओके नेक्स्ट देखिबा कौन कह आई नो हाउ इट विल बी ही सिस्टर हैड सेड व्वेन ही वाज प्रिपेरिंग टू माइग्रेट टू दिस रूरल रिट्रीट हेले आई नो हाउ इट विल बी ही सिस्टर हैड सेड ओके व्वेन ही वाज प्रिपेरिंग टू माइग्रेट टू दिस रूरल रिट्रीट जितेबले मिस्टर नटल ए रूरल रिट्रीट को माने ग्रामांचल को आसिया पई बाहरु थिले सेतले तांकर भौणी तांकु कहिथिले कि मु जानिछि एहा केमिति हेबो आई नो हाउ इट विल बी मु जानिछि एहा केमिति हेबो एठी से कोन जानिबा कथा कहउछंती माने एटा केमिति काम दबो मु जानिछि बोली तांकर भौणी तांकु कहिथिले केतेबेले व्हेन ही वाज प्रिपेयरिंग टू माइग्रेट टू दिस रूरल रिट्रीट जेतले से प्रस्तुत होउथिले बाहरु थिले आसिबा पई एई ग्रामांचल को एठी माइग्रेट मींस व्हाट माइग्रेट मींस टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर गोटे स्थान रु आ गोटे स्थान को मूव करबा रूरल रिट्रीट माने मींस रूरल रिट्रीट माने होची विलेज एरिया जेतेबेले एठी से गोटे विलेज एरिया को गोटे ग्रामांचल को आसुथिले तांको ट्रीटमेंट पई माने से एक्चुअली टाउन रे रहउथिले बा सिटी रहउथिले से सिटी छाडी कि से जेतेले गां गां रो अंचल को रहया पई आसुथिले सेतेबेले तांको भौणी तांको कहिथिले कि मु जानिछि हा केमिति काम दबो मु जानिछि एटा केमिति काम दबो यू विल ब्यूरी योरसेल्फ डाउन देयर एंड नॉट स्पीक टू ए लिविंग सोल मु जानिछि सु सेठा को गले तू कोन करिबु ना को गोटे लोक से तू कथा हबनी आ तू निजे जे एकाकी रहिबु ए कथा मु जानिछि हियर ब्यूरी मीन्स कन्फाइंड एठी ब्यूरी रो अर्थ होछि कन्फाइंड मु जानिछि कि कोन ना यू विल ब्यूरी योरसेल्फ डाउन देयर
तु सेठी तो निज को गोटे जगार आबद्ध कर रखु तु गोटे जगार रु क्या सहित तू मीट कर जाणी एंड नॉट स्पीक टू ए लिविंग सोल। लिविंग सोल मान गोटे लोक तु कौ गोटे लोक सहित भी सीठी गले कथ हेनी एक जाणी एंड योर नर्व विल बी ओर्स दैन एवर फ्रम मपिंग आउ तोर नर्व प्रोब्लेम आहरी खराब रु खराब हो चलो एवर दैन मपिंग। मपिंग मीनस टू फिल बोरींग सैड टू फिल सैड आ तो नर्वर अवस्था बा तोर मानसिक चाप आहरी अधिक अधिक बढ़िया लगे। एक्चुअली से लोकटा आसाला ग्रामांचल को मिस्टर नटल आसते ग्रामांचल को गोटे भिलेज एरिया को आसते रूराल रिट्रीट मैंने कौन ना भिलेज एरिया काम एंड क्वाइट कंट्री साइड शांत वातावरण थिबा गोटे ग्रामांचल कंट्री साइड ग्रामांचल ओके से ग्रामांचल बाहर बेलू भौणी कही जाणी से कौन सब हम तू से गलापर का सहित भी कथ हेनी यू विल ब्यूरी योर सेल्फ डाउन। ब्यूरी डाउन मीनस व्हाट ब्यूरी मीनस कनफाइंड बंद कर रखा प्राइवेटली रहा तु एकुटिया जाकर रु से का सहित कथ हेनी कौ गोटे लोक सहित तू कथ हेनी जाणी एंड योर नर्व विल बी ओर्स दैन एवर फ्रम मपिंग आउ तुम नर्व प्रोब्लेम आहरी खराब रु खराब हो चलो आम अधिक डिप्रेस को चली अधिक डिप्रेसन को तुम चली। आई शाल जस्ट गिव यू लेटर्स अफ इंट्रोडक्शन टू अल दि पीपुल आई नो दे आर तेणु मुझे किसी लेटर अफ इंट्रोडक्शन देवी मुझ तुमको किसी लेटर अफ इंट्रोडक्शन देवी सेठी जो लोक मैंने सब अच्छा जो मानक मुझे जगार जो से स्थान जो लोक मानक मुझे जाणी तर परिचय पत्र मुझ तुमको देवी। Some of them, as far as I can remember, were quite nice. मुझे जेतिकी मने पकई पारुची सेठी थबा लोक माने प्रायतः लोक बहुत भलो लोक माने एठो जणा पडुची तांको सिस्टर एक्चुअली से अंचल को जाईथिले अगुरु से जानी चंती से अंचल विषय से ग्रामांचल विषय जानी चंती तनो तांको भौणी तांको कहुथिले जेतले से आसिया पई बाहरुथिले से ग्रामांचल को से तांकर भौणी तांको कहुथिले कि मु तमो किछि कोन देबी लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन दउची बा किछि परिचय पत्र दउची मुझे जाणी लोक परिचय पत्र दौर लोक मैंने जीक मुझे जीक मोर मन पड़ू से प्रायत बहुत भल लोक एक किए कही ना फ्रामटन नटल भौणी कही जितने से ग्रामांचल को आसपाई बाहर थे ओके। फ्रामटन अंडर्ड वेदर मिसेस सैप्लेटन द लेडी टू हूम हि व्वाज प्रेजेटिंग वन अफ दि लेटर्स अफ इंट्रोडक्शन केम इन टू द नाइस डिजन हेल्ले एवं फ्रामटन नटल बस कौटी ना मिसेल सैप्लेटन को घरे बस झियारी सहित बस से बसिक भावुंत फ्रामटन अंडर्ड फ्रामटन भावुले वेदर मिसेस सैप्लेटन कि जो मिसेस सैप्लेटन जहाँ से आज देखा करने द लेडी टू हूम हि व्वाज प्रेजेटिंग वन अफ दि लेटर लेटर्स अफ इंट्रोडक्शन जो महिला जनक कि से लेटर अफ इंट्रोडक्शन परिचय पत्र प्रदान करेंगे निजर परिचय देवे केम इन टू द नाइस डिविजन सी भी ये भल लोक श्रेणी में आसुंच कि ना एक से चिंता करुले कहीं से आसवा पूर्व भौणी कही कि मोर जी मन पड़ी से लोक मैंने प्रायत समस्ते भल लोक आिस्टर तक लेटर अफ इंट्रोडक्शन सेठाकर लोकर ए गाँवर लोक मानकर परिचय पत्र तेणु जो आसे प्रथम फ्रामटन नटल क्या घर गले ना प्रथम मिस सैप्लेटन घर को जाते ओके मिसेस सैप्लेटन घर को आसी आसिक झियारी सहित बस से आ मन में भावुंत कि कौन मिसेस सैप्लेटन भी से भल लोक श्रेणी में आसुंच एक कथा से चिंता करुंत ओके। नेक्स्ट देखा डू यू नो मेनी ऑफ द पीपल राउंड हियर आस्क द निस व्हेन सी जस्ट दैट दे हाड हाड सफिसीयंट साइलेंट कम्युनियन डू यू नो मेनी ऑफ द पीपल राउंड हियर हेल्ले एटी तो दीज एकाकी बस दीज भितर किए का सहित कथ हो मानने मिसेस सैप्लेटन झियारी बस मिस्टर नटल बस एवं से झीटा पचारा कौन पचारा ना डू यू नो मेनी ऑफ द पीपल राउंड हियर तुम्हें कौन पाखर अधिकांश लोक को जाच आस् दि नाइस निस् ओके झियारी पचारा मिसेस सैप्लेटन झियारी पचारा तुम्हें कौन पाखर लोक क्या जाच व्हेन सी जस्ट दैट दे हाड हाड सफिसीयंट साइलेंट कम्युनिकेशन जितने से झीट को फिल है कि दीज भितर बहु समय धरिकी कौन नीरव नीरव वार्तालाप होगा मान दीज खाली खाली बस कि कथ हो तेणु प्रथम फिल है से झीटा को कि आम आम निज निज भितर बहुत साइलेंट कम्युनियन कम्युनियन मीनस कम्युनिकेशन साइलेंट कम्युनिकेशन बा नीरव वार्तालाप बहुत होगला ओके बा नीरव से माने बहुत कथ हो ताने बिल्कुल कथना जो फिल है से झील को सेतले से पचारा पचारा कि डू यू नो मेनी ऑफ द पीपल राउंड हियर कौन तुम ये आखपाखर लोक जाच हार्डली ए सोल सेड फ्रामटन तापर फ्रामटन रिप्लाय दे हार्डली ए सोल अति कष्ट
का भा जड़े लोक भी एमती कहीं ना जहाँ को जाणी थी मैंने अति कष्ट कई जन मिले मुझे जाणी लोक ता मैंने फ्रामटर नटोलिटी क्या जाणि नथिले माय सिस्टर वाज स्टेइंग हियर आर द रेक्टोरी तरह फ्रामटर नटोल कहि मोर भौणी रोला गोटे रेक्टोरी रोला रेक्टोरी मीन्स व्हाट रेक्टोरी अर्थ हो द प्लेस हयार प्रीस्ट ऑफ द चर्च लिव चर्चर प्रीस्ट जो रहा रेक्टोरी बोली कहुए ओके हेल्प फ्रामटन नटल कहले कि ना ये क्या जानी कि मोर भौणी गोटे रेक्टोरी रोला तार सिस्टर मोर सिस्टर गोटे रेक्टोरी ये रोते ओके चर्चर प्रीस्ट थी घरे से रोते यू नो सम फोर इयर्स एगो आउ ये कथा एबिकार नुहे चार वर्ष तले से रोते एंड सी गेव मी लेटर लेटर्स ऑफ इंट्रोडक्शन टू सम ऑफ द पीपल हियर आउ एठी अधिकांश लोकंर परिचय पत्र से मत ओके ही मेड द लास्ट स्टेटमेंट इन ए टोन ऑफ डिस्टिंक्ट रिग्रेट जिते से शेष स्टेटमेंटा देले माने फ्रामटन नटल जिते शेष स्टेटमेंटा देले जिते ये कथा कहले कि सी गेव मी लेटर ऑफ लेटर्स ऑफ इंट्रोडक्शन टू सम ऑफ द पीपल हियर एक कथा कहला बेले से टिके रिग्रेट फील कले ओके रिग्रेट वाला टोन से टिके फील कले को कथा कहला बेलू ना जिते कहले कि ना भौणी ताको किसी लेटर इंट्रोडक्शन देखते किसी लोकंर एक कथा कहला बेले से टिके बोरिंग फील कले गोटे ऑड फील है कहीं ना यहाँ इंटरेस्ट नाला बहुत लोगों को मीट करवाई ओके इच्छा नाला लोक मैं सब मीट करवाई कि भौणी जेहतु देते लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन तेणु से आसिक मीट कले ओके एक्चुअली से भिलेज एरिया को आसती पीसफुली रही मानसिक चाप को कम करने क्लीयर नेक्स्ट देखा तप कौन है जिते बड़े फ्रामटन नटल कहले कि से मानते कि जानना केवल आई आठी भौणी लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन को लेकिन से आठ क्या जाणी ना से झीटा पचारा देन यू नो प्राक्टिकली नथिंग अबाउट माई आंट परस्यूड द सेल्फ पजेस यंग लेडी से झीटी पचारा तेज तुम्हें मो आंटी विषय में किसी भी जाणिन एटी परस्यूड्र अर्थ हो धरीनवा जाणिनवा ओके ये कौन है परस्यूड द सेल्फ पजेस यंग लेडी से काम एंड कन्फिडेन्स से साहस एवं निर्भीक झीटी जाणिनला धरीनला जे ओके परस्यूड मैंने कौन जाणी नहीं जावा जन को क्याच करवा ओके जन को धरी ना ओके से धरी ना जाणीगला जे एक्चुअली ये ता आंटी विषय में किसी भी जानना तेणु से पचारिदेला देन यू नो प्राक्टिकली नथिंग अबाउट माई आंट तेज तुम्हें मो आंटी विषय में प्राक्टिकली किसी भी जाणिन तपर देखिए नेक्स्ट कौन है ओनली हर नेम एंड आड्रेस आडमिटेड द कलर तापर से लोकटा मानिनला आडमिट करना मानने मानिनला जे कौन ओनली हर नेम एंड आड्रेस हाँ मुझे केवल तर ना और आड्रेस जाणी किए मिस्टर नटल एक कथा कहले मिस्टर नटल कहले कि हाँ मुझे केवल मिसेस साप्लीटन साप्लीटन ना जाणी आड्रेस ही जाणी तुम आंटी ना जाणी आड्रेस जाणी आई जाणी ना ही वाज अंडरिंग वेदर मिसेस साप्लीटन वाज इन द मैरिड और विडो स्टेट आउ एठी से चिंता करुले कि मिसेस साप्लीटन मैरिड ना विडो मैंने से बिवाहिता ना बिवाह करिसेंती ना विडो अच्छा बातर हजबैंड डेथ हो एक कथा भी से जान नथिले किए जान नथिले ना से विजिटर जनक ओके से विजिटर जनक एक कथा भी कलर ये कलर वार्ड पिला यूज हो कलर मैंने कौन ये कलर अर्थ हो देखा करवाक व्यक्ति ए पर्सन हु केम टू मीट समवन ओके सी देखा करवाक व्यक्ति जनक एक भी जान नथिले कि मिसेस साप्लीटन एक्चुअली मैरिड करिसेंती ना से विडो स्टेट रे ओके बुझी ना तर हजबैंड डेथ हो An undefinable something about the room seemed to suggest masculine habitation. किंतु से रूम टा केमिति undefinable. Undefinable means what? Unable to define. Undefinable means unable to define. किंतु से रूम रे अनिर्दिष्ट भाव रे कथा जाना पड़ुला कि से रूम टा गोटे masculine habitation वाला रूम थिला. Masculine माने कौन पुरुष मानकर बासस्थली माने से रूम को देखे लगुला कि ना कि तो पुरुष ये रोचंती माने एटी राइटर जितने देखिले माने सॉरी राइटर कहुची एटी जितने मिस्टर फ्रामटन नटल देखिले कि ये रूम रे किसी पुरुष थिला भली पुरुष मानक थिलार संकेत मिलला माने से रूम को देखिक जना पड़ुला कि रूम रे पुरुष माने रोचंती तेणु मनरे किसी प्रश्न आसला चिंता आसला कि से कथा भी जाणी नथिले कि से आंटी जनक विडो ना मैरिड स्टेट रे अछंती तापर देखिबा से झियोटा कोन कहिची Her great tragedy happened just 3 years ago, said the child.
ଏତେବେଳକୁ ସେ ଝିଅଟା କହିଲା କି ତାଙ୍କର ଗ୍ରେଟ୍ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି, ତାଙ୍କର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଦୁଃଖର ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ପାଖାପାଖି 3 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରେ ଘଟିଥିଲା। ଦାଟ୍ ଉଡ୍ ବି ସିନ୍ସ ୟୋର୍ ସିଷ୍ଟର୍ସ ଟାଇମ୍, ସେଇଟା ପାଖାପାଖି ତୁମ ସିଷ୍ଟରଙ୍କ ସମୟରେ ହେଇଥିବ, ମାନେ ଯେତେବେଳେ ତୁମ ସିଷ୍ଟର ଏଠି 3 ବର୍ଷ ତଳେ ରହୁଥିଲେ ପାଖାପାଖି ସେଇ ସମୟରେ ଆଣ୍ଟିଙ୍କ ସହିତ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ଘଟିଥିଲା, ଗୋଟେ ବଡ଼ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା। ଏକଥା କହୁଛି କିଏ ନା ସେ ଝିଅଟା କହୁଛି, ମାନେ ସେ ଝିଅଟା ତା'ର ଷ୍ଟୋରି ଏବେ କହୁଛି। ଆମେ ପୂର୍ବରୁ ପଢ଼ିଥିଲେ ସେ ଝିଅଟା କିଛି ଡରାବନା କାହାଣୀ କହିକି ତୁମକୁ ଡରେଇ ଦେଇଥିଲା, ହେଲେ ଝିଅଟା ଏବେ ତା'ର ଡରାବନା କାହାଣୀ ଆରମ୍ଭ କରୁଛି। କ'ଣ କହିଲା ନା କହିଲା କି ତୁମ ଭଉଣୀ ଯେତେବେଳେ ଏଠି ରହୁଥିଲେ ସେଇ ସମୟରେ କ'ଣ ହେଇଛି ନା ଆଣ୍ଟିଙ୍କ ସହିତ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ଘଟିଥିଲା, ଗୋଟେ ବଡ଼ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା। ଓକେ, ତ ତା'ପରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ହର୍ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ଆକ୍ସ ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍। ଯେତେବେଳେ ସେ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି କଥା ସେ ଝିଅର ମୁହଁରୁ ଶୁଣିଲେ, ସେ ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍ କହିଲେ ହର୍ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି କ'ଣ, ତାଙ୍କ ସହିତ କିଛି ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ଘଟିଥିଲା। ସମ୍ ହାଉ ଇନ୍ ଦିସ୍ ରେସ୍ଫୁଲ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ସ୍ପୋର୍ଟ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ସିମ୍ଡ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲେସ୍। ଓକେ, ଯାହା ବି ହଉ, କିନ୍ତୁ ଏଇଭଳି ଗୋଟେ ରେଷ୍ଟଫୁଲ୍ କଣ୍ଟ୍ରିରେ, ଏଇଭଳି ଗୋଟେ ଶାନ୍ତିପୂର୍ଣ୍ଣ ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲେସ୍ ଫିଲ୍ ହେଇଥାଏ, ମାନେ ଯେମିତି ଲାଗେ ଏଇଠି କୌଣସି ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ନ ରହିଲା ଭଳି ଫିଲ୍ ହୁଏ। ଏକଥା ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍ ନଟଲ୍ କହୁଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ସେ ଝିଅଟା ତା ଆଣ୍ଟିର ଟ୍ରାଜେଡ଼ି କଥା କହିଲା, ସେତେବେଳେ ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍ ନଟଲ୍ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇ କହିଲେ କ'ଣ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ତାଙ୍କ ସହିତ ଘଟିଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏଇଭଳି ଗୋଟେ ଶାନ୍ତପୂର୍ଣ୍ଣ ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ ଏକଥା ଲାଗିକି ବୋଧେ ଏଇ ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳରେ କୌଣସି ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ନାହିଁ, ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ କୌଣସି ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା କେବେ ଘଟିପାରିବ ନାହିଁ, ଏଠି ଦୁଃଖଦ ଘଟଣାଟା ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲେସ୍ ଲାଗିଥାଏ। ୟୁ ମେ ଅଣ୍ଡର ହ୍ୱାଇ ୱି କେପ୍ଟ ଦାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ୱାଇଡ୍ ଓପନ୍ ଅନ୍ ଆନ୍ ଅକ୍ଟୋବର ଆଫ୍ଟରନୁନ୍, ସେଡ୍ ଦ ଡିସ୍ ଇଣ୍ଡିକେଟିଂ ଏ ଲାର୍ଜ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ୱିଣ୍ଡୋ ଦାଟ୍ ଓପନ୍ଡ ଅନ୍ ଟୁ ଏ ଲନ୍। ସେତେବେଳକୁ କ'ଣ ହେଇଛି, ସେ ନିସ୍ ବା ସେ ଝିଅଟି କ'ଣ କହିଲା, ସେ ଝିଅଟି କହିଲା କି ୟୁ ମେ ଅଣ୍ଡର ହ୍ୱାଇ ୱି କିପ୍ ଦାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ୱାଇଡ୍ ଓପନ୍ ଅନ୍ ଆନ୍ ଅକ୍ଟୋବର ଆଫ୍ଟରନୁନ୍, ଅକ୍ଟୋବର ମାସ ଅପରାହ୍ନରେ ଆମେ ସେ ଝରକାକୁ କାହିଁକି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଖୋଲା ରଖିଛୁ, ଏକଥା ଆପଣ ଜାଣିଲେ ଚିନ୍ତିତ ହେବେ, ଏକଥା ଆପଣ ଜାଣିଲେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେବେ। ଇଣ୍ଡିକେଟିଂ ଏ ଲାର୍ଜ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ୱିଣ୍ଡୋ ଦାଟ୍ ଓପନ୍ଡ ଅନ୍ ଟୁ ଏ ଲନ୍, ଏକଥା ସେ ଝିଅଟି କହିଲା ବେଳକୁ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ୱିଣ୍ଡୋ ଆଡ଼କୁ ସୂଚେଇକି କହିଲା, ଗୋଟେ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ୱିଣ୍ଡୋ ଥିଲା, ଗୋଟେ ଝରକା ଥିଲା, ସେ ଝରକାକୁ ଦେଖେଇକି ଯେଉଁ ଝରକା କି ଲନ୍ ଆଡ଼କୁ, ଓକେ ମାନେ ଗୋଟେ ଲନ୍ ଆଡ଼କୁ ଖୋଲୁଥିଲା, ଗାର୍ଡ଼େନ୍, ଲନ୍ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ଗାର୍ଡ଼େନ୍, ଓକେ ଯେଉଁ ଝରକା କି ଗୋଟେ ଗାର୍ଡ଼େନ୍ ଆଡ଼କୁ ଖୋଲୁଥିଲା, ବଗିଚା ଆଡ଼କୁ ଖୋଲୁଥିଲା, ସେ ଝରକା ଆଡ଼କୁ ଇଣ୍ଡିକେଟ୍ କରିକି ସେ ଝିଅଟା କହିଲା କି ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ କାହିଁକି ଅକ୍ଟୋବର ଆଫ୍ଟରନୁନ୍ରେ ଏଇ ଝରକାକୁ ପୂରାପୂରି ଖୋଲା ରଖୁଛୁ। ତା'ପରେ ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍ କହିଲେ ଇଟ୍ ଇଜ୍ କ୍ୱାଇଟ୍ ୱାର୍ମ ଫର୍ ଦି ଟାଇମ୍ ଅଫ୍ ଦି ଇୟର୍, ବୋଧେ ଏଇଟା ହେଉଛି ବର୍ଷର ଟିକିଏ ଗରମ ସମୟ, ସେଇଥିପାଇଁ ତୁମେ ଖୋଲା ରଖୁଛ। ବଟ୍ ହାଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ଗଟ୍ ଏନିଥିଂ ଟୁ ଡୁ ୱିଥ୍ ୟର୍ ଟ୍ରାଜେଡ଼ି, କିନ୍ତୁ କ'ଣ ଏଇ ଝରକାର ଟ୍ରାଜେଡ଼ି ସହିତ କିଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ଅଛି, କ'ଣ ଝରକାର ସେଇ ଦୁଃଖଦ ଘଟଣା ସହିତ କିଛି ସମ୍ବନ୍ଧ ରହିଛି, ଏକଥା ପଚାରୁଛନ୍ତି ଫ୍ରାମ୍ପଟନ୍ ନଟଲ୍। ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା କ'ଣ ହେଇଛି, ସେ ଝିଅଟା କହୁଛି ଆଉଟ୍ ଥ୍ରୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ 3 ଇୟର୍ସ ଏଗୋ ଟୁ ଏ ଡେ ହର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ହର୍ 2 ୟଙ୍ଗ୍ ବ୍ରଦର୍ସ ୱେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଫର୍ ଦେୟାର୍ ଡେଜ୍ ସୁଟିଂ। ହି ଆଉଟ୍ ଥ୍ରୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ, ସେ ଝରକା ଦେଇକି ବାହାରକୁ ଯାଇଥିଲେ କିଏ କିଏ, 3 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ, 3 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଆଜିର ଦିନରେ ତାଙ୍କର ସ୍ୱାମୀ ଏବଂ ତାଙ୍କର 2 ଜଣ ଭାଇ ସେମାନେ ବାହାରକୁ ଯାଇଥିଲେ, କ'ଣ ପାଇଁ, ସୁଟିଂ ପାଇଁ ଯାଇଥିଲେ, ମାନେ ଶିକାର କରିବା ପାଇଁ ଯାଇଥିଲେ। ଏଠି ସୁଟିଂ ମାନେ କ'ଣ, ହଣ୍ଟିଂ କରିବା, ଓକେ, ମାନେ ମିସେସ୍ ସାପ୍ଲିଟନ୍ଙ୍କର 2 ଜଣ ଭାଇ ଏବଂ ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ, ତାଙ୍କ ସ୍ୱାମୀ ଏଇ ଝରକା ଦେଇକି 3 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଆଜିର ଦିନରେ 2 ଏ ଡେ ମାନେ ଆଜିର ଦିନରେ ସେମାନେ ବାହାରକୁ ଯାଇଥିଲେ ସୁଟିଂ କରିବା ପାଇଁ, ଦେ ନେଭର୍ କେମ୍ ବ୍ୟାକ୍, ଆଉ ସେମାନେ କେବେ ବି ଫେରିକି ଆସିଲେ ନାହିଁ। ଇନ୍ କ୍ରସିଂ ଦ ମୁର୍ ଟୁ ଦେୟାର ଫେଭରାଇଟ୍ ସ୍ନାଇପ୍ ସୁଟିଂ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଦେ ଆର୍ ଅଲ୍ 3 ଏନ୍ଗଲ୍ଫଡ୍ ଇନ୍ ଏ ଟ୍ରେଚରସ୍ ପିସ୍ ଅଫ୍ ବଗ୍। ତ ଏଠି କ'ଣ ହେଇଛି ନା, ଇନ୍ କ୍ରସିଂ ଦ ମୁର୍, ମୁର୍ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ୍, ଗ୍ରାସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ମୁର୍ ମାନେ ହେଉଛି ଗ୍ରାସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ସେମାନେ ଘାସ ପଡ଼ିଆକୁ କ୍ରସ୍ କଲାବେଳେ ବା ଗୋଟେ ଗ୍ରାସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଥିଲା ଯେଉଁଠି ଅଧିକ ଘାସ ଥାଏ ସନ୍ତ ସନ୍ଧ୍ୟା ଜାଗାର, ଏମିତି ଗୋଟେ ଗ୍ରାସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ସେମାନେ କ୍ରସ୍ କଲାବେଳେ କେଉଁଠିକୁ ଯିବା ପାଇଁ, ତାଙ୍କ ଫେଭରାଇଟ୍ ସ୍ନାଇପ୍ ସୁଟିଂ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡକୁ ଯିବା ପାଇଁ। ସ୍ନାଇପ୍ ସୁଟିଂ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ମାନେ ଯେଉଁଠି ଲୁଚିକି ସୁଟିଂ କରାଯାଏ, ତ ମିନିଂ ବି ଗ୍ଲୋସରି ଦେଇଛି, ସ୍ନାଇପ୍ ସୁଟିଂ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ମାନେ ହେଉଛି ସୁଟିଂ ଆଟ୍ ସମଥିଙ୍ଗ ଫ୍ରମ୍ ଏ ହାଇଡ଼ିଂ ପ୍ଲେସ୍, ଲୁଚିକି ଗୋଟେ ଜାଗାରୁ ସୁଟ୍ କରିବା, ଓକେ, ହଣ୍ଟ କରିବା, ଏନିମଲ୍ ଶିକାର କରିବା, ଓକେ, ପଶୁପକ୍ଷୀଙ୍କୁ ଶିକାର କରିବା। ହେଲେ ସେଇ ଯେଉଁ 3 ଜଣ ମାନେ ତାଙ୍କର ଭାଇ 2 ଜଣ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସ୍ୱାମୀ, ତାଙ୍କ ସୁଟିଂ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡକୁ ଗଲାବେଳେ ଗୋଟେ ଘାସ ପଡ଼ିଆ ପଡ଼ିଲା, ସେ ଘାସ ପଡ଼ିଆରେ କ'ଣ ଥିଲା, ଓକେ, ଗୋଟେ ଗ୍ରାସ୍ ଲ୍ୟାଣ୍ଡରେ କ'ଣ ହେଇଛି, ଦେ ଆର୍ ଅଲ୍ 3 ଏନ୍ଗଲ୍ଫଡ୍ ଇନ୍ ଏ ଟ୍ରେଚରସ୍ ପିସ୍ ଅଫ୍ ବଗ୍, ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ଦଲଦଲରେ ଫସିଗଲେ। ପିସ୍ ଅଫ୍ ବଗ୍, ବଗ୍ ମାନେ କ'ଣ,
ଏଠି ପିଲାମାନେ ବଗ୍ ମାନେ ହେଉଛି ଆମେ ସବୁ ଶୁଣିଥାଉ ଦଲ ଦଲ ପଙ୍କ ଥିବା ଗୋଟେ ଜାଗା ଟ୍ରେଚରସ୍ ମିନ୍ସ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ଓକେ ଟ୍ରେଚରସ୍ ମିନ୍ସ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ପିସ୍ ଅଫ୍ ବଗ୍ ବଗ୍ ମାନେ ହେଉଛି ଦଲ ଦଲ ୱେଟ୍ ସ୍ପଞ୍ଜି ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଓକେ ୱାନ୍ ମିନ୍ସ ସିଙ୍କ ଇନ୍ ଟୁ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଏ ସ୍ପଞ୍ଜି ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଇନ୍ ହ୍ୱିଚ୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସିଙ୍କ ଏମିତି ଗୋଟେ ଜାଗା ଅଛି ଯେଉଁଠି ତୁମେ ବୁଡ଼ି ବି ଯିବ ଦଲ ଦଲ କହନ୍ତି ତୁମେ ବେଳେବେଳେ ଫିଲ୍ମରେ ପିଲାମାନେ ଦେଖିଥିବ ଏମିତି କିଛି ପଙ୍କ ଥିବା ଜାଗା ଥିବ ଯେଉଁଠି ଲୋକମାନେ ରହିଲେ ଗୋଟେ ଲୋକ ଯଦି ସେ ପଙ୍କରେ ରହିଲା ସେ ଧୀରେ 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 ଯେତିକି ହଲଚିବ ସେ ପଙ୍କ ଭିତରେ ସେ ସେତିକି ତଳକୁ ତଳକୁ ବୁଡ଼ି ବୁଡ଼ି ଆସିବ ଓକେ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ଦଲ ଦଲ ବୋଲି ହିନ୍ଦୀରେ କୁହାଯାଏ ଓକେ କାଦୁଅ ଜାଗା ବା ଗୋଟେ ସନ୍ତସନ୍ତିଆ ଜାଗା ତ ହେଲେ ଏଇ ତିନି ଜଣ ଗଲାବେଳକୁ ଗୋଟେ ଡେଞ୍ଜରସ୍ ପିସ୍ ଅଫ୍ ବଗ୍ ବା ଗୋଟେ ସନ୍ତସନ୍ତିଆ ଜାଗାରେ ବା ଗୋଟେ ଦଲ ଦଲରେ ଏମାନେ ଫସିଗଲେ ଓକେ ଗୋଟେ ଦଲ ଦଲରେ ଏମାନେ ଫସିଗଲେ ଇଟ୍ ହ୍ୟାଡ୍ ବିନ୍ ଦାଟ୍ ଡ୍ରେଡ୍ଫୁଲ୍ ୱେଟ୍ ସମର୍ ଆଉ ସେଇଟା କ'ଣ ଥିଲା ନା ସମର୍ ଟାଇମ୍ ଥିଲା ଭୟଙ୍କର ସମର୍ ଗ୍ରୀଷ୍ମକାଳୀନ ସମୟ ଥିଲା କ୍ଲିଅର୍ ସେହି ସମୟଟା ଖରା ସମୟ ଚାଲିଥିଲା ତ ସେଇ ସମର୍ ଟାଇମ୍ରେ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ହେଇଛି ଦେଖ ଏମାନେ ଯାଇକି ଫସିଯାଇଛନ୍ତି ସେ ଦଲ ଦଲରେ ୟୁ ନୋ ଆଣ୍ଡ ପ୍ଲେସେସ୍ ଦାଟ୍ ୱେୟାର୍ ସେଫ୍ ଇନ୍ ଅଦର୍ ଇୟର୍ସ ଗେଭ୍ ୱେ ସଡନ୍ଲି ୱିଦାଉଟ୍ ୱାର୍ନିଂ ଆଉ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଯେଉଁ ଜାଗାଟା ଆଗରୁ ସେଫ୍ ଥିଲା ନିରାପଦ ଥିଲା ସେ ଜାଗାରେ ସେମାନେ ଜାଣିପାରିନଥିଲେ ହଠାତ୍ ସେ ଜାଗାରେ ସେମାନେ ଫସିଗଲେ ୱିଦାଉଟ୍ ୱାର୍ନିଂ ବିନା କୌଣସି ୱାର୍ନିଂରେ ବିନା କୌଣସି ସଙ୍କେତରେ ହଠାତ୍ ସେ ଜାଗାଟା ଆଗରୁ ସେଫ୍ ଥିଲା ଆଗରୁ ନିରାପଦ ସ୍ଥାନ ଥିଲା କିନ୍ତୁ ହଠାତ୍ ସେମାନେ ସେଠି ଫସିଗଲେ ଦେ ଆର୍ ବଡ଼ିଜ୍ ୱେୟାର୍ ନେଭର୍ ରିକଭର୍ଡ ଆଉ ତାଙ୍କ ବଡ଼ି କେବେ ବି ରିକଭର୍ ହୋଇପାରିଲା ନାହିଁ ତାଙ୍କ ବଡ଼ି ଆଉ କେବେ ବି ମିଳିଲା ନାହିଁ ଦାଟ୍ ୱାଜ୍ ଦ ଡ୍ରେଡ୍ଫୁଲ୍ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଇଟ୍ ଏଇଟା ହିଁ ସବୁଠୁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ଡ୍ରେଡ୍ଫୁଲ୍ ପାର୍ଟ ଥିଲା ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଖରାପ ଘଟଣା ଥିଲା ଡ୍ରେଡ୍ଫୁଲ୍ ମିନ୍ସ ଭେରି ବ୍ୟାଡ୍ ଏଇ ଘଟଣାଟା ସବୁଠୁ ଖରାପ ଘଟିଲା ହିଅର୍ ଦି ଚାଇଲ୍ଡସ୍ ଭଏସ୍ ଲଷ୍ଟ ଇଟ୍ ସେଲ୍ଫ ପୋଜିସନ୍ ଏ କଥା କହିଲା ବେଳେ ସେ ଝିଅର ସ୍ୱରଟା ସ୍ୱର କ'ଣ ହେଲା ତା ସେଲ୍ଫ ପୋଜିସନ୍ ବା ତା'ର ନିର୍ଭୀକତା ଛାଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ଓକେ ଏ କଥା କହିଲା ବେଳେ ତା'ର ସ୍ୱରରେ କୌଣସି ନିର୍ଭୀକତା ନଥିଲା ନଟ୍ ଆଣ୍ଡ ବିକମ୍ ଫଲ୍ଟରିଙ୍ଗଲି ହ୍ୟୁମାନ୍ ଆଉ ସେ କଥା କହିଲା ବେଳେ ଟିକେ ସେକି ଭଏସ୍ରେ କହୁଲା ଟିକେ କମ୍ପମାନ ସ୍ୱରରେ କଥା ସେ କହୁଥିଲା ଓକେ ଫଲ୍ଟରିଂ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ୍ ସିଓର ଫଲ୍ଟରିଂ ମାନେ ହେଉଛି ସେକି ଭଏସ୍ ଫଲ୍ଟରିଂ ମିନ୍ସ ସେକିଲି ଅର୍ ଇନ୍ ଏ ସେକି ଭଏସ୍ ସେକି ହ୍ୟୁମାନ୍ ଭଏସ୍ରେ ବା ଗୋଟେ କମ୍ପମାନ ମଣିଷର ସ୍ୱରରେ ସେ କଥାଟା କହୁଥିଲା ତା'ପରେ ପୁଣି କହୁଛି କି ପୁଅର୍ ଆଣ୍ଟ ଅଲୱେଜ୍ ଥିଙ୍କସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦେ ୱିଲ୍ କମ୍ ବ୍ୟାକ୍ ସମ୍ ଡେ ବିଚାରି ଆଣ୍ଟି ସବୁବେଳେ ଏ କଥା ଭାବୁଛନ୍ତି କି ସେମାନେ ଦିନେ ଦିନେ ଫେରିଆସିବେ ଓକେ ଦେ ଆଣ୍ଡ ଦ ଲିଟିଲ୍ ବ୍ରାଉନ୍ ସ୍ପେନିଏଲ୍ ଦାଟ୍ ୱାଜ୍ ଲଷ୍ଟ ୱିଥ୍ ଦେମ୍ ସେମାନେ ଫେରିଆସିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସହିତ ହଜିଯାଇଥିବା ସେଇ ବ୍ରାଉନ୍ ସ୍ପେନିଏଲ୍ ମାନେ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ର ଗୋଟେ କୁକୁର ସ୍ପେନିଏଲ୍ ହେଉଛି ଗୋଟେ ପ୍ରକାର କୁକୁରର ଏଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ଛୋଟ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ର ଗୋଟେ କୁକୁରଟିଏ ବ୍ରାଉନ୍ ସ୍ପେନିଏଲ୍ ସ୍ପେନିଏଲ୍ ପ୍ରଜାତିର କୁକୁର ଗୋଟେ ଥିଲା ସେ କୁକୁର ନାଁ ସ୍ପେନିଏଲ୍ ଥିଲା ଓକେ ସେ କୁକୁରଟା ବି ତାଙ୍କ ସହିତ ହଜିଯାଇଥିଲା ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ଫେରିକି ଆସିବେ ବୋଲିକି ଏବେ ବି ବିଚାରି ଆଣ୍ଟି ସବୁବେଳେ ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ତି ଓକେ ଆଣ୍ଡ ୱାକ୍ ଇନ୍ ଆର୍ ଦାଟ୍ ୱିଣ୍ଡୋ ଜଷ୍ଟ ଆଜ୍ ଦି ୟୁଜ୍ ଟୁ ଡୁ ଏବଂ ଆଣ୍ଟି ସବୁବେଳେ ଆଶା କରିଛନ୍ତି କି ସେମାନେ ଏଇ ଝରକା ଦେଇକି ଚାଲିକି ଆସିବେ ଯେମିତି ସେମାନେ ସବୁଦିନେ କରୁଥିଲେ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ହ୍ୱାଇ ଦ ୱିଣ୍ଡୋ ଇଜ୍ କେପ୍ଟ ଅପନ୍ ଏଭ୍ରି ଇଭିନିଂ ଟିଲ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ କ୍ୱାଇଟ୍ ଡସ୍କ ସେଇଥିପାଇଁ ଏଇ ଝରକାକୁ ସବୁବେଳେ ଖୋଲା ରଖାଯାଉଛି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଡସ୍କ ଡସ୍କ ମାନେ ଗଧୁଳି ସମୟ ମାନେ ଡସ୍କ ମାନେ ହେଉଛି ଗଧୁଳି ସମୟ ଦ ଟାଇମ୍ ବିଫୋର୍ ଇଭିନିଂ ଆଣ୍ଡ ଆଫ୍ଟର୍ ସନ୍ସେଟ୍ ସୂର୍ଯ୍ୟାସ୍ତ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟ ଏବଂ ଇଭିନିଂର ପୂର୍ବ ସମୟ ଦ ଟାଇମ୍ ବିଫୋର୍ ଇଭିନିଂ ଆଣ୍ଡ ଆଫ୍ଟର୍ ସନ୍ସେଟ୍ ଇଜ୍ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଡସ୍କ ଟାଇମ୍ ଓକେ ବା ଆମେ ଓଡ଼ିଆ ତାକୁ ଗଧୁଳି ସମୟ ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି ତେଣୁ ସବୁଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା ବା ଗଧୁଳି ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଝରକାକୁ ସେ ଖୋଲା ରଖୁଛନ୍ତି ଏଇ ଆଶାରେ କି ତାଙ୍କ ସ୍ୱାମୀ ଆଉ ତାଙ୍କ ଦୁଇ ଜଣ ପିଲା ଆଉ ସେ କୁକୁର ଯିଏକି ତାଙ୍କ ସହ ଯାଇକି ହଜିଯାଇଛି ସେମାନେ ଫେରିକି ଆସିବେ ପୁଅର୍ ଡିଅର୍ ଆଣ୍ଟ ସି ହାଜ୍ ଅଫନ୍ ଟୋଲ୍ଡ ମି ହାଉ ଦେ ୱେଣ୍ଟ ଆଉଟ୍ ବିଚାରି ଆଣ୍ଟି ବିଚାରି ପ୍ରିୟ ଆଣ୍ଟି ବେଳେବେଳେ ସେ ଏକଥା ବି କହନ୍ତି କି ସେମାନେ କେମିତି ବାହାରକୁ ଯାଇଥିଲେ ଓକେ ସେମାନେ କେମିତି ବାହାରକୁ ଯାଇଥିଲେ ଏକଥା ବି ବେଳେବେଳେ ବିଚାରି ଆଣ୍ଟି କହିଥାନ୍ତି ହର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ୱିଥ୍ ହିଜ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ୱାଟରପ୍ରୁଫ୍ କୋଟ୍ ଓଭର୍ ହିଜ୍ ଆର୍ମ ତାଙ୍କର ସ୍ୱାମୀ ତାଙ୍କର ୱାଟରପ୍ରୁଫ୍ କୋଟ୍କୁ ତାଙ୍କ ବାହୁରେ ରଖିକି ତାଙ୍କ କାନ୍ଧରେ ରଖିକି ଯାଇଥିଲେ ଆଣ୍ଡ ରନି ହର୍ ୟଙ୍ଗର୍ ବ୍ରଦର୍ ଆଉ ରନି ଯିଏକି ତାଙ୍କର ଛାନ ଭାଇ ଥିଲା ସିଙ୍ଗିଙ୍ଗ ବର୍ଟି ହ୍ୱାଇ ଡୁ ୟୁ ବାଉଣ୍ଡ ଓକେ ଆଜ୍ ହି ଅଲୱେଜ୍ ଡିଡ୍ ଟୁ ଟିଚ୍ ହର୍ ବିକଜ୍ ସି ସେଡ୍ ଇଟ୍ ଗଟ୍ ଅନ୍ ହର୍ ନର୍ଭ ଓକେ ପିଲାମାନେ ଦେଖ ଏଇଠି ଗୋଟେ କଥା କୁହାଗଲା କି ତାଙ୍କ ହଜବେଣ୍ଡ ଯେତେବେଳେ ଯାଇଥିଲେ ବାହାରକୁ ହ୍ୱାଇଟ୍ ୱାଟରପ୍ରୁଫ୍ କୋଟ୍ ତାଙ୍କ କାନ୍ଧରେ ପକାଇ ଯାଇଥିଲେ ଏ କଥା କିଏ କହନ୍ତି ଆଣ୍ଟି କହନ୍ତି ତାଙ୍କ ଝିଆରୀକୁ ମାନେ ସେ ଝିଅକୁ କହନ୍ତି ଆଣ୍ଡ ରନି ରନି ହେଉଛି ତାଙ୍କର ୟଙ୍ଗେଷ୍ଟ ବ୍ରଦର ସବୁଠୁ ଛୋଟ ଭାଇ ଯିଏକି କ'ଣ ଗାଏ ଗୀତ ଗାଏ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ଗାଏ ବଟି ହ୍ୱାଟ୍ ଡୁ ୟୁ ବାଉଣ୍ଡ ବଟି
व्हाय डु यू बाउंड एभली किसी गीत से गाई थाए किए गाई थाए ना तांकर यंग ब्रदर एज यू ऑलवेज डिड टू टी सर ये गीत गायकी से सब चिड़े थाए भाई कहीं बिकज सी सैड इट गट ऑन हर नर्व कहीं आंटी कहते कि यहीटा आदम भल लगे तो आंटी को ये गीतटा आदम पसंद लगे से भाई रनी सब गीतटा गाए कौन से गीतटा ना बटी व्हाय डु यू बाउंड ये गीतटा से सब गाई था चिड़ेपी टीज करवाई डु यू नो समटाइम्स ऑन स्टिल क्वाइट इवनिंग से झीटा पुणी कहानी जारी रखी से झीटा कहूँ कि तुम्हें कौन जान बेले बेले शांत संध्या समय यही शांत संध्या समय बेले बेले एमती हुए आई अलमोस्ट गेट ए क्रिपी फिलिंग मुझे बेले बेले टी क्रिपी फिल करें मैं टी डर फिल करें क्रिपी मीन्स व्हाट फिलिंग फ्राइटेंट क्रिपी फिलिंग मीन्स फिलिंग फ्राइटेंट मुझे बेले बेले टी डर फिल करें मत बेले बेले डर लगी थाए दैट दे विल ऑल वॉक इन थ्रो दैट विंडो मत लगे कि जमी से झरका देखिए आसमती भूत मानने भूत हो झरका देखिए आसा चिंता करी मत डर लगी थाए माने से झीटा कहूँ बेले बेले फिल हुए माने टे डर लगी था कि जमी संध्या समय से चलिक आसती लगे ओके एक कहूँ झीटा क्या कह से विजिटर को जो लोकटा आर बुलाई आंटी को देखा करने से लोक को से कहानीटा शुणी सी ब्रक अप विथ ए लिटिल सुडर इट वाज ए रिलीफ टू फ्रामटन व्वेन द आंट बस्टल्ड इन टू द रूम विथ ए व्हील अफ एपोलोगाइज फर बिंग लेट इन मेकिंग हर आपेरान्स सी ब्रक अफ विथ ए लिटिल सुडर पे देख एबे कौन है मिसेस ये आसिकी पहुँची से आंटी आसिकी पहुँची मिसेस सैपलिटन आसिकी पहुँची ये फ्रामटन नटल वेट करते क्या ना फ्रामटन नटल वेट करते सैपलिटन को मीट करने ठीक यही समय रे किए आसिकी पहुँचे ना मिसेस सैपलिटन आसिकी पहुँची तो फ्रामटन को यहाँ टे रिलीफ फिल होती आश्वस्त फिल हो आ जितने से आंटी आसी केमी आसना सी ब्रक अप विथ ए लिटिल सुडर से टे सुडर फिल कर सुडर मैंने कौन कांध उपरको उठेबा कांध उपरको उठी टे थर ओके मैंने से तरबर हो कांध उपरको एपाक सेपाक कर हठात आसी आंटी आस झीर आंटी आने मिसेस सैपलिटन आसी से इट वाज रिलीफ टू फ्रामटन व्वेन द आंट बस्टल्ड इन टू द रूम जितेबाला आंटी तरबर हो रूम भितर चली सेतेबले फ्रामटन को टिके आश्वस्त फिल होती रिलीफ फिल होती कहीं फ्रामटन भूत कहानी शुणुला से झीटी फ्रामटन को भूतर कहानी शुणी डराउची ओके एक्चुअली फ्रामटन टिके नर्व पेसेंट थे आम पूर्व जानते से डिप्रेसन थे आंगसाइटे थे तेना से झीर कथ शुणी से डरी जाइए बोधे तेणु आंटी जितने आसिले मिसेस सैपलिटन जिते आसिले से रिलीफ फिल कले ओके आंट बस्टल इन टू बस्टल बस्टल मैंने कौन एंटर दि रूम नॉइजिली जितेबले किसी नॉइज क्रिएट कर कि शब्द सृष्टि करी आंटी रूम भितर आसते से आश्वस्त फिल है विथ ए व्हील अफ एपोलोगाइज फॉर बीइंग लेट इन मेकिंग हर आपेरान्स और जितेबले आंटी आसिले मिसेस सैपलिटन जितेबले से रूम भितर आसिले से किसी क्षमा क्षमा प्रार्थना कला भली बा किसी क्षमा मागिला भली किसी शब्द उच्चारण करके आसिले ओके व्हील अफ एपोलोगाइज व्हील अफ एपोलोगाइज मीन्स मेनी एपोलोगाइज ओके बहुत गुड़िए क्षमा क्षमा मागिला भली शब्द से उच्चारण करके आसिले जेहेतु से डेरी आसिले जमी कहते सरी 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 आई एम एक्सट्रीमली सरी एमती आम कही था डेरी कले सेमती आंटी भी एटी से झीर आंटी मिसेस सैपलिटन भी बहुत गुड़े क्षमा मागार शब्द उच्चारण करके रूम भितर को आसिले नॉइजिली बस्टल इंटू मैंने कौन नॉइज सृष्टि करके आसवा टू एंटर इन टू ए रूम नॉइजिली रूम भितर को शब्द सृष्टि कर पशि आसिले से फ्रामटन नटल को टी आश्वस्त अनुभव है कहीं आउ जे कहीं आसीगले आगु से झीटा किसी डरावना कहानी शुणुला हेले यू पे आम नेक्स्ट यूनिट देखा तापर कौन घटला एक्चुअली से झील जो कहानीटा शुणा से कहानीटा सतला ना मिछला ना ये लोक को डरैपाई कही युवाक आम नेक्स्ट यूनिट जाना तो नेक्स्ट यूनिट लिंक मुझे डिस्क्रिप्सन देदेवी जो मैंने देखापी चाहूँ डिस्क्रिप्सन लिंक अच्छे तुम्हें क्लिक कर देखने पार और जो मैंने ह्वाट्सअप ग्रुप जॉइन होगा चाहूँ तार भी लिंक अच्छे और जो मैंने अदर चैप्टर्स देखने सब चैप्टर आम चैनल में अपलोड कर देती प्लस टू फर्स्ट ईयर से गुड़ा भी तुम्हें देखने पार तेणु जो मैं भिडियो भल लगी समस्त भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करके अल्रे सेट कर दे जाद्वारा कि मुझे जितने किसी नया भिडियो अपलोड करी तो नोटिफिकेशन सीधा होकर तुम्हारे पाखे पहुँची ओके थैंक यू ऑल थैंक यू वेरी मच एंड हैव ए नाइस डे।